मैं रोज़ आते जाते देख रहा था कि इस कड़कती गर्मी में चिड़िया थी वहाँ कीचड़ में से पानी पी रही थी। तो हमने दो पुराने मटके लिए, पड़े थे वैसे भी कुछ काम के नहीं थे, तो दोनों को अच्छे से काटा। फिर उन दोनों को अच्छे से रस्सी से बांध दिया। रस्सी से बांधकर फिर अपनी छत की रेलिंग थी उधर बांध दिया। फिर उनमें पानी भरा और पक्षियों की पानी पीने के लिए बना दिया। तो आप भी ऐसे बनाकर पक्षियों की सहायता करें इस कड़कती गर्मी में। धन्यवाद।